الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم وفرقان المجيد وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعد الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا خاتم النبيين. درس نمبر 269 اور سورہ یوسف کی میں نے آپ کے سامنے آیت نمبر 50 کی تلاوت کی. گزشتہ نشست میں جو کچھ بیان ہوا اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام نے مصر کے بادشاہ کے خواب کی تعبیر دی, اور مصر کا جو بادشاہ تھا اس نے جو خواب دیکھا تھا وہ خواب یہ تھا کہ 7 فربا گائیں اور 7 دبلی گائیں ہیں, اور 7 دبلی گائیں ان 7 فربا گائیوں کو کھا رہی ہیں, اور 7 خشک بالیاں ہیں اور 7 ایسی بالیاں ہیں جو سرسبز و شاداب ہیں. تو یہ خواب بادشاہ نے دیکھا, تو بادشاہ نے اپنے دربار میں بڑے بڑے حکماں کو, بڑے بڑے طبیبوں کو, بڑے بڑے نجومیوں کو بلایا اور کہا کہ بھائی مجھے اس خواب کی تعبیر بتاؤ. تو کوئی بھی یوسف علیہ السلام کوئی بھی اس بادشاہ کے خواب کی تعبیر کو بیان نہیں کر سکتا, کیونکہ خواب بڑا مشکل تھا. اب جب بادشاہ پریشان ہوا تو یوسف علیہ السلام کے ساتھ قید کے اندر جو ایک قیدی تھا جو بادشاہ کو شراب پلاتا تھا, اس کو یاد آ گیا کہ جیل کے اندر میرے ساتھ یوسف علیہ السلام تھے اور یوسف علیہ السلام خواب کی تعبیر کے ماہر ہیں. تو اس نے پھر بادشاہ کو بتایا کہ آپ جیل کے اندر یوسف نامی ایک قیدی ہیں, ان سے رابطہ کریں. تو بادشاہ نے اس کو بھیجا کہ جاؤ یوسف علیہ السلام سے میرے خواب کی تعبیر سنو. اب آگے کے جو پوری جو بات ہے نا اس کا میں خلاصہ بتا دیتا ہوں, پھر میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں. اب یہ شخص جو یوسف علیہ السلام کے ساتھ قید میں تھا ابھی جیل میں آتا ہے اور یوسف علیہ السلام سے تعبیر لیتا ہے, یوسف علیہ السلام اس کو خواب کی تعبیر دے دیتے ہیں. جب یہ واپسی خواب کی تعبیر بادشاہ کو سناتا ہے تو بادشاہ بڑا خوش ہوتا ہے اور اس کا دل مطمئن ہو جاتا ہے کہ جس نے بھی یہ تعبیر بتائی بالکل صحیح ہے اور مجھے یہی سمجھ میں آتا ہے, اور میری چھٹی سی یہی کہتی ہے کہ مصر کے حالات ایسے ہی ہونے والے ہیں. تو بادشاہ بڑا متاثر ہوا یوسف علیہ السلام سے اور اس نے کہا جاؤ یوسف علیہ السلام کو قید سے واپس لے کر آ جاؤ, ان کو میں آزاد کر دوں گا, ان کو چھڑوا دوں گا. اب ہوا کیا کہ جب یہ شخص دوبارہ جیل میں آیا اور یوسف علیہ السلام کو کہا کہ بادشاہ چاہتا ہے کہ آپ جیل سے رہائی پالیں اور بادشاہ آپ کو اپنے دربار میں رکھنا چاہتا ہے, تو یوسف علیہ السلام نے رہائی حاصل کرنے سے منع کر دیا, کہا کہ میں جیل سے باہر نہیں آؤں گا. اب حیران کن بات یہ کہ یوسف علیہ السلام ایک وقت تھا کہ اس سے کہہ رہے تھے کہ بادشاہ کے سامنے میرا ذکر کرنا, اور آج آپ نے منع کر دیا کہ میں جیل سے واپسی نہیں آؤں گا. اس نے کہا کیوں, وجہ کیا ہے؟ تو یوسف علیہ السلام کی خودداری دیکھیں. آپ نے کہا کہ مجھ پر جو الزام لگا تھا, مجھ پر مصر کی عورتوں نے جو الزام لگا تھا جس کی وجہ سے 12 سال میں جیل میں رہا اور جن عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹی تھی, پہلے میں چاہتا ہوں کہ وہ لوگ دربار بادشاہی میں آ کر اپنے گناہ کا اقرار کریں, میری بے گناہی کا اعتراف کریں, جب تک میرے اوپر گناہ کا دھبا نہیں ہٹے گا میں ایک قدم جیل سے آگے نہیں بڑھاؤں گا. آپ نے کلیئر منع کر دیا. تو دوستو اس سے پتہ لگا کہ آدمی کو خوددار ہونا چاہیے. آپ کے اوپر جو دھبا لگا, جو الزام لگا, آپ کی خودداری کا تقاضا ہے اس الزام کا ختم کریں, اپنے کردار کو بیداغ کریں. یہ یوسف علیہ السلام کی سنت ہے. 12 سال بعد جیل سے رہائی کا موقع مل رہا ہے لیکن خودداری یہ تھی مجھ پہ جو الزام لگا پہلے اس کو ہٹا جائے, میں بے قصور تھا یوسف علیہ السلام نے کہا. اب یہ قاصد واپسی بادشاہ کے پاس آیا اور بادشاہ کے سامنے آپ کے فضائل بیان کیے,
और कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ ये जुल्म हुआ, मिस्र की औरतों ने उन पर ये इल्ज़ाम लगाया और अजीज़े मिस्र की जानिब से ये तोहमत लगाई गई। अब बादशाह ने क्या करा कि उन तमाम औरतों को जिन्होंने अपनी उंगलियां काट दी थी यूसुफ अलैहिस्सलाम की डिमांड पर, उन तमाम शुरफाए मिस्र की औरतों को अपने दरबार में बुला लिया और ख़ुद जुलैखा को भी बुला लिया और शाहे मिस्र यानी जो अजीज़े मिस्र था उसको भी बुला लिया। और बादशाह ने इंक्वायरी की, बाकायदा तहकीक की और कहा कि आज तुम्हें मेरे दरबार में सच सच बताना है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम कसूरवार थे या बेकसूर थे, तुमने उनके साथ ज्यादती की या उनके साथ जुल्म करा, अपने गुनाह का एतराफ़ करो। तो उन तमाम मिस्र की औरतों ने दरबार शाही में खड़े होकर इस बात का इकरार किया कि बादशाह वक्त कसूर हमारा था, यूसुफ बेकसूर थे, हमारा कसूर था, यूसुफ बेकसूर थे और जुलेखा ने यूसुफ अलैहिस्सलाम पर यह तोहमत लगाई। तो फिर बादशाह जुलेखा की तरफ मुतवज्जे हुआ तो उस वक्त जुलेखा की अच्छाई ये थी कि इसने अपने गुनाह को छुपाया नहीं बल्कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की बरात का इजहार कर दिया और कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम बिल्कुल बेकसूर थे, हाँ उनके साथ ज्यादती हुई और मैंने उनके साथ खयानत की। तो दोस्तों इसीलिए हमारे उलमा फरमाते हैं कि जुलेखा को बुरा ना कहो क्योंकि उसने नबी के हक में अपनी बरात का इजहार किया और यह एतराफ़ किया कि जुल्म मेरी जानिब से हुआ था, यूसुफ अलैहिस्सलाम बेकसूर थे। अब मैं इस आयत का तर्जमा कर रहा हूँ, जरा तर्जमे को समझें और कुरान की बरकत हासिल करें। अल्लाह फरमाता है वक़ौल अल मलिक, बादशाह ने हुक्म दिया कि उन्हें मेरे पास ले आओ, सारी मिस्र की औरतों को मेरे पास लेकर आ जाओ। तो जब उनके पास कासिद आया, जब उनके साथ उनके पास मैसेंजर आए यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास, तो अल्लाह फरमाता है तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपने बादशाह की तरफ वापस चले जाओ, फिर उससे पूछो कि इन औरतों का क्या हाल है जिन्होंने अपने हाथ काटे थे, उन औरतों के बारे में ज़रा पूछें और बेशक मेरा रब उनके मकर को जानता है। अल्लाह ताला उनके फरेब को जानता है और अल्लाह सबके फरेब को जानता है। आज भी अगर कोई किसी की वजह से इल्ज़ाम बर्दाश्त कर रहा है, होता है लोग इल्ज़ाम लगा देते हैं, इल्ज़ाम लगाना हमारे कोई बड़ी बात नहीं है, छोटे छोटे इल्ज़ाम लगा देते हैं फिर वो बड़े से बड़े हो जाते हैं, फिर बहुत बड़े हो जाते हैं। तो सोचें उन इल्ज़ाम की वजह से एक शख्स की ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। और ये भी याद रखिए ये अखलाकी गुनाह है, आपने जब जानते थे एक शख्स बेकसूर है, उसका कोई कसूर नहीं है, आपने सिर्फ माशरे के अंदर उसके किरदार को दाग दाग बनाने के लिए उस पर कोई इल्ज़ाम लगा दिया, तो जब तक लोग उसके बारे में गलत समझेंगे आपके लगाए हुए इल्ज़ाम की वजह से, जब तक माशरा उसको गलत समझेगा उस वक्त तक आपका जो नामा अमाल है ना वो गुनाहों से रोशन होता रहेगा। आप मर गए ना और मरने के बाद भी अगर वो शख्स जिंदा रहा लोग उसको गलत समझते रहे या वो मर गया और अब जितने भी लोग दुनिया में आते रहेंगे जो उसके बारे में गलत समझते रहेंगे उन सब के गुनाहों का बोझ आपके कंधे पर है, याद रखें, क्योंकि ज़िंदगी में उसको बदनाम करके आप गए, उसके किरदार को दाग दाग बना के आप गए। अब अगर आपने एक बेकसूर के ऊपर इल्ज़ाम लगाया, 200 साल तक दुनिया उसको गलत समझती रही, उसको बुरा समझती रही, तो याद रखें 200 साल तक जब तक लोग उसको गालियां बकेंगे, जब तक लोग उसको बुरा कहेंगे, उसके गुनाहों का जो बोझ है, ये बेकसूरी का जो बोझ है, ये आपके कंधे पर है, अल्लाह के हुजूर आप जवाब देंगे। तो दोस्तों इल्ज़ाम लगाना कोई आसान नहीं, बड़ा मुश्किल काम है और ये अपने ऊपर बहुत बड़ा बोझ डालना है। यूसुफ अलैहिस्सलाम आप देखें, यूसुफ अलैहिस्सलाम रिहा हो गए, लेकिन अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम शहीद हो जाते जेल में और आपकी शहादत हो जाती तो कयामत तक जुलेखा पर इसका गुनाह था, कयामत तक जुलेखा गुनाहगार होती अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम शहीद हो जाते, और अजीज़ मिस्र भी गुनाहगार होगा क्योंकि अजीज़ मिस्र ये बात जानता था कि कसूर उसकी अपनी बीवी का है, लेकिन उसने अपनी पाक दामनी बचाने के लिए, अपने घर को सुथरा दिखाने के लिए यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल में डाल दिया और जेल में डाल के भूल गया, कभी खबर दे ली, कभी आके पूछा नहीं कि यूसुफ किस हाल में, हालांकि जानता था कि यूसुफ बेकसूर है। तो आप ज़रा सोचें कि इल्ज़ाम लगाना किस कदर बड़ा गुनाह है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बेशक मेरा रब उनके मकर को जानता है, अल्लाह से छुपा हुआ नहीं है। अल्लाह फरमाता है قال ما خطبكن إذ ربطتن يوسف عن نفسي قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حسحس الحق انا ربطته عن نفسه وإنه لمن الصادقين। अब देखिए गुफ्तगू हो रही है बादशाह के दरमियान और उन औरतों के दरमियान। बादशाह ने कहा ए औरतों, अब बादशाह ने सबको अपने दरबार में बुलाया हुआ, कहा ए औरतों तुम्हारा क्या हाल था जब तुमने यूसुफ का दिल लुभाना चाहा,
उसको अपने गुनाह की तरफ माइल करने की कोशिश की, तो उन औरतों ने कहा सुभान अल्लाह, हमने उनमें कोई बुराई नहीं पाई। देखें अच्छे इंसान की अच्छाई होती है कि बुरे भी उसके हक में गवाही देते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में सबके दिल गवाही देते थे कि ये बड़े नफीस हैं, बड़े नफीस तबीयत हैं, बड़े पाकबाज हैं। तो उन औरतों ने बादशाह के भरे दरबार में कहा कि हमने यूसुफ, पहले सुभान अल्लाह का अल्लाह की हमद बयान की, अल्लाह की पाकी बयान की, और फिर कहा कि हमने उनमें कोई बुराई नहीं देखी। और अजीज़ की औरत ने कहा, अजीज़ मिस्र की जो औरत थी जुलेखा, उसने कहा कि अब असल बात तो खुल गई। अब देखें जुलेखा ने ये बात क्यों कही, क्योंकि औरतों ने यूसुफ अलैहि सलाम के हक में गवाही दे दी। अब जुलेखा ने कहा कि असल बात तो खुल गई और मैंने ही उनके साथ बुरा करना चाहा, और बेशक वो बड़े सच्चे और खरे थे, बेशक वो सच्चे थे। तो यहाँ पर जुलेखा ने बादशाह के दरबार में यूसुफ अलैहिस्सलाम के हक में गवाही दी। फिर उसके बाद जब जुलेखा ने तौबा की और यूसुफ अलैहिस्सलाम की सच्चाई की गवाही दी, तो अब जुलेखा जो थी वो यूसुफ अलैहिस्सलाम की सहाबिया बन गई। यूसुफ अलैहिस्सलाम पर बाद में ईमान लेकर आई और उनकी उम्मत में दर्जा सहाबिया पर फाइज हो गई। अब जब सहाबियत आपको मिल गई तो अब जुलेखा को बुरे लफ्ज़ों से याद करना ये मना है। हमारे यहाँ के बाद शायर होते हैं, शायरी में गलत जुलेखा को गलत लफ्ज़ों से इस्तेमाल करते हैं। मिर्ज़ा असदुल्लाह खान गालिब ने भी एक शेर में जुलेखा को गलत कहा। तो याद रखें ऐसे शायरों को भी ज़रा सोचना चाहिए, पहले तारीख इस्लाम का मुताला कर लें, उसके बाद शायरी करना सीखें। शायरी करने का बड़ा शौक़ होता है, कुछ भी कह देंगे, यूसुफ़ उसको कहूँ कुछ ना कहिए खैर हुई, ये शेर है बकायदा, मैं कहना नहीं चाह रहा। तो हज़रत जुलेखा के बारे में ख्याल रखना चाहिए। और दूसरी बात ये कि अभी तो ये सहाबिया थी, बाद में यूसुफ अलैहिस्सलाम की जौजा भी बनी। यूसुफ अलैहिस्सलाम का इनके साथ निकाह हुआ था और इनसे औलादें भी हुई थी। तो जो नबी की जौजियत में आ जाए तो वो उम्मत के लिए माँ का दर्जा रखते हैं, ये भी याद रखें। उम्मत के लिए उनका जो दर्जा होता है वो उम्महातुल मुमिनीन का होता है। तो जैसे भी हैं वो हमारे लिए मुअज़्ज़ज़ हैं, मुकर्रम हैं, और हम उनकी इज्जत करते हैं। और पिछले गुनाहों को याद नहीं करना चाहिए। आप देखें हज़रत हिंदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की वालदा थी और अबू सुफियान की जौजा थी। लेकिन उनका जो उनसे जो गलती हुई वो क्या हुई थी कि हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों का कलेजा उन्होंने चबाया। उस वक्त सब बुरा कहते थे और सब इनके खिलाफ थे, यहाँ तक कि जिस शख्स जिसका नाम था हबशी, जिसने हज़रत अमीर हमजा को नेज़ा मारा था, तो हुजूर अलैहिस्सलाम के पास उसने पैगाम भेजा कि या रसूलल्लाह मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया ठीक है, तुम दारे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। तो उसने पूछा या रसूलल्लाह क्या मेरे गुनाह माफ़ हो जाएंगे, मैंने तो बड़े बड़े गुनाह किए हैं, आपके चचा को भी शहीद किया है, तो क्या अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर देगा। अल्लाह के नबी ने कुरान पाक की आयत पढ़ी और उसका मफहूम बताया कि अल्लाह ताला ईमान लाने के बाद पिछले तमाम गुनाहों को माफ़ कर देता है। उसके बाद हज़रत हबशी सरकार की बारगाह में, आप देखें सरकार के चचा हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को किस बेदर्दी के साथ शहीद किया गया, उनकी लाश का मुसला बनाया गया। मुसला समझते हैं, मुसले का मतलब होता है लाश का पोस्टमार्टम करना, नाक उखाड़ देना, कान उखाड़ देना, आंखों को चीर देना, पेट चाक कर देना, ये होता है लाश का मुसला बनाना। अब यहाँ से पोस्टमार्टम का भी शरीय हुक्म मिलता है। बास लोग होते ना कि लाश का पोस्टमार्टम किया जाएगा, तो पोस्टमार्टम के अंदर लाश का यही होता है कि लाश का सीना चाक किया जाता है, उसके सेल लिए जाते हैं, उसका डीएनए टेस्ट किया जाता है, फिर पोस्टमार्टम होता है। तो पोस्टमार्टम में एक तरह से लाश की बेहरमती होती है। लेकिन अब इसका शरई हुक्म ये कि अगर वाकई कातिल का पता लगाना है, और ये बात आप जानते हैं कि पोस्टमार्टम के जरिए ही कातिल का पता लग सकता है, तब भी वरसा की मर्ज़ी के बगैर पोस्टमार्टम करना शरण नाजायज़ है। हाँ, अगर मैयत के वारिस इस बात की इजाज़त देते हैं कि पोस्टमार्टम कर दिया जाए और मैयत की बेहरमती ना की जाए, तो उस सूरत में तो शरीयत गुंजाइश देती है, इजाज़त देती है। लेकिन बिला इजाज़त वरसा मैयत की लाश का पोस्टमार्टम करना मना होगा, क्योंकि लाश का मसला बनाना शरीयत में जायज़ है। फिर यहाँ से इस्लाम की अमन पसंदी और इस्लाम की पाकीज़गी भी पता लगी कि इस्लाम जिंदों तो क्या, इस्लाम तो मुर्दों की भी नफासत का ख्याल रखता है, इस्लाम तो मुर्दों की भी पाकी का और वजाहत का ख्याल रखता है। आप देखें जब किसी की डेथ हो जाए तो मैयत का पेट फूलना शुरू हो जाता है, तो हमारी शरीयत और फुकहा ये कहते हैं कि उसके पेट पर कोई ऐसी चीज़ रख दें कि पेट ना फूले, से लाश का जो एक इमेज है वो ख़राब पैदा हो। अगर किसी का इंतकाल हो जाए उसका मुंह खुला ना रहे, फौरन पट्टी बांध के बंद कर दो। बस औकात मैयत का मुंह खुला रह जाता ना, फिर जब लाश के अंदर अकड़ आती है, सख्ती आती है, तो फिर जितना भी बंद कर दे बंद नहीं होता। तो फुकहा फरमाते कि चेहरे पर चारों तरफ से पट्टी बांध दें ताकि मुंह बंद हो जाए, और अगर आंखें खुली में तो फौरन आंखें बंद कर दें। दोस्तों आपने सोचा ये सब क्यों है? ये सब इसलिए है कि जो मैयत है ना,
जो दुनिया से चला गया उसकी भी इज्जत है। जब लोग उसे जनाजे को देखेंगे ना तो लोगों को अजीब सा लगेगा, मुंह खुला हुआ है, आंखें खुली हुई हैं और एक अजीब सी कैफियत पैदा होगी। तो हमारा इस्लाम तो मुर्दे के तशख्खुस को भी बहाल रखता है, उसकी भी इज्जत और नामूस का ख्याल रखता है। और आज यहाँ पर जिंदा इंसान मोबाइल में पता नहीं कौन कौन से अजीब एप्लीकेशन इंस्टॉल करके कभी अपने चेहरे जानवरों के से बना रहे हैं, कभी वो कुत्ते की तरह बड़े बड़े कान लगा रहे हैं, कभी बड़े बड़े होंठ बना रहे हैं, अजीब वो गरीब अपना चेहरा बिगाड़ने पे तुले में। अल्लाह ने फरमाया ना, लकद खलकना लिंसान फी अहसनी तकवीम, हमने इंसान को बेहतरीन सूरत में बनाया। तो क्या आपको अल्लाह की बनाई हुई सूरत पसंद नहीं है? अल्लाह ने आपको कितना खूबसूरत बनाया। अब मर्द के ऊपर जब दाढ़ी के बाल आते हैं तो ये फितरत है, अब ये अल्लाह दे रहा है ना, और आप पूरे शेव करके ना बिल्कुल अपने आपको जवान बनाने की कोशिश कर रहे हैं, चाह रहे हैं कि यार बिल्कुल एक छिला हुआ आलू होता ना उसकी तरह मेरा चेहरा हो जाए तो लोग बोले जबरदस्त क्या चेहरा है ना, बेहतरीन किस्म का। तो याद रखेंगे आप कानून फितरत से टकरा रहे हैं, अल्लाह तो आपको हुसन दे रहा है, दाढ़ी में वकार रखा है, और आप खुद ही अपने हाथों से चेहरे को बिगाड़ लें। ऐसे ही अल्लाह ने खूबसूरत शक्ल बनाई, अब अजीब व गरीब फेशियल करवा के, चेहरे पर पाउडर लगा के, सुर्खियां लगवा के, मेकअप करके समझते हैं कि हम बड़े खूबसूरत लग रहे हैं और बड़े हसीन लग रहे हैं। तो याद रखें हसीन नहीं, बहुत डरावने लगते हैं और बहुत ही अजीब से लगता है, क्योंकि अल्लाह ने जो असल शक्ल आपकी बनाई वो बड़ी खूबसूरत है। तो आपको अल्लाह की बनाई हुई शक्ल तो पसंद नहीं आ रही, हाँ आपने जो आर्टिफिशियल मेकअप है वो पसंद आ रहे हैं। तो ये सब आप देखें फितरत के तकाजों के खिलाफ है। तो हमारा इस्लाम तो मुर्दे के भी तशख्खुस को बहाल रखता है, उसकी भी इज्जत और नामूस का ख्याल रखता है। और आप जिंदा होने के बावजूद ऐसी तस्वीरें ले रहे हैं और ऐसे चेहरे बना रहे हैं कि जिनसे लोग आपका खुद मजाक उड़ाएं। तो याद रखें लोगों से अपना मजाक उड़वाना या ऐसा मसखरा करना शरीयत को सख्त नापसंद और मिजाज शरीयत के खिलाफ। तो आप जरा सोचें कि लाश का मसला बनाने में बना है। तो बात मैं ये कर रहा था कि हजरत हबशी सरकार के पास आए, और सरकार के पास जब आए तो नबी करीम ने उनको दामन इस्लाम में दाखिल कर लिया, लेकिन बस उनको एक बात कही कि ए हबशी कभी भी अपना चेहरा लेके मेरे सामने मत आना। उसकी वजह क्या है कि अगर तुम मेरे सामने आओगे तो तुम्हें देखकर मुझे अपने चचा का लाशा याद आ जाएगा, हजरत हमजा का लाशा याद आ जाएगा, और फिर मैं अपने ऊपर जब्त नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि सरकार हजरत हमजा के विसाल पे बड़ा रो रहा था, और बहुत यहाँ तक के सरकार की हिचकियाँ बन गई थी जब सरकार रो रहे थे। तो सरकार ने मना फरमाया लेकिन उनको भी माफ़ कर दिया। अब हमारी जिम्मेदारी क्या है, जो मैं बताना चाह रहा था, हमारी जिम्मेदारी ये कि जब हजरत हबशी मुसलमान हो गए, जब हजरत हिंदा मुसलमान हो गई, तो अब हमारे और आपके लिए हरगिज़ कतई तौर पर यह जायज़ नहीं है कि हम उनके गुनाहों का जिक्र करें और हम उनको बुरे लफ्ज़ों के साथ याद रखें, क्योंकि तौबा ने उनके तमाम गुनाहों को धो दिया। अब वो उनका मामला है और अल्लाह का मामला, जब नबी ने माफ़ कर दिया तो हमारे लिए हरगिज़ ये रवा नहीं है कि हम उनको बुरे लफ्ज़ों के साथ याद करें। तो ऐसे ही जब हजरत ज़ुलैखा ने दरबार मिस्र के अंदर जब इस बात का इजहार कर लिया कि यूसुफ बेकसूर थे, कसूर मेरा था, तो और बाद में वो यूसुफ अलैहिस्सलाम की सहाबिया भी बनी और यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़ौजियत में भी आ गई, तो अब हमारे और आपके लिए जायज़ नहीं कि उनके लिए बुरे लफ्ज़ों को इस्तेमाल करें। तो अल्लाह फरमाता है ज़ालिका लियअलम अन्नी लम अखुनहुल बिलगैब व अन्नल्लाह ला यहदी कैदल क़ाइलीन। अल्लाह फरमाता है कि यूसुफ ने फरमाया मैंने ये इसलिए किया ताकि अजीज़ मिस्र को मालूम हो जाए कि मैं उसकी अदम मौजूदगी में मैंने खयानत नहीं की, और अल्लाह खयानत करने वालों का मकर नहीं चलने देता। अब देखें जब यूसुफ अलैहिस्सलाम की बरात का, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाक दामनी का जब जिक्र भरे दरबार में हो गया, तो वो शख्स जो बादशाह को शराब पिलाता था वो दौड़ा हुआ यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आया और आकर कहने लगा कि ऐ यूसुफ आपको मुबारक हो, जिन औरतों ने आप पर इल्ज़ाम लगाया था उन सब ने अपने गुनाह का एतराफ़ कर लिया, अब कोई भी आप पर इल्ज़ाम नहीं लगाता, और बादशाह के दिल में आपकी अजमत और वक़ार और ज़्यादा पैदा हो गया, अब आप चलिए जेल से बादशाह के दरबार में चलते हैं। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सोचा कि कहीं ये ख्याल ना करे कि यूसुफ को शायद खुद पसंदी की फिक्र थी, यूसुफ को शायद अपना नाम चाहिए था। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे अपना नाम नहीं चाहिए था, बल्कि मैं ये चाह रहा था कि अजीज़ मिस्र हरगिज़ मेरे बारे में गुमान ना करे कि शायद मैंने उसकी गैर मौजूदगी में उसकी ज़ौजा के साथ खयानत की। ये याद रखें। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपनी यहाँ पर यहाँ से पता लगा कि अखलाकी खयानत और अखलाकी ईमानदारी बड़ी अहमियत की हामिल है, हमें अखलाकी खयानत भी नहीं करनी चाहिए और अखलाकी ईमानदारी का मुजाहरा करना चाहिए। अखलाकी ईमानदारी क्या होती है, देखें एक फ़िज़िकल ईमानदारी है, आपके पास किसी ने अमानत रखवाई वो फ़िज़िकल है, मैं किसी के पास अपना मोबाइल रखवा दूँ ये फ़िज़िकल है नज़र आ रहा है, तो ये है असल अमानत।
अब जिसके पास रखवाई उसको चाहिए असल हालत में बगैर तोड़े हुए, बगैर इसमें कुछ चेंज करे हुए, इसमें कोई तब्दीली किए हुए, वो मुझे उसी हालत में वापस लौटा दे जैसा कि मैंने उसको दिया था। ये है अमानत। और एक होती है अखलाकी अमानत। अखलाकी अमानत ये होती है जो फिजिकल नहीं है। अगर मैं कहीं सफ़र पर जा रहा हूँ और अपने घर के बाहर आपको पहरा देने के लिए खड़ा कर दूँ कि भाई 10 मिनट के लिए ज़रा मेरे घर के बाहर खड़े हो जाओ, कोई है नहीं और मैं वापस आ रहा हूँ, और आप वाकई पूरी हिफाजत के साथ वहाँ पर खड़े रहे, तो ये है अखलाकी अमानत का मुजाहरा। लेकिन अगर किसी ने मिसाल के तौर पर घर में घुस के मिसाल के तौर पर किसी चीज़ को नुकसान पहुँचाया तो ये अखलाकी खयानत है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यहाँ पर यह पैगाम दिया कि अखलाकी अमानत की कितनी अहमियत होती है। बहुत सी अमानतें यहाँ पर रखवाई नहीं जाती लेकिन आपकी जिम्मेदारी बनाई जाती है, तो उनका मुजाहरा करना अखलाकी अमानत है। उसके बाद अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाता है वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्न नफ्सल अमारतुम बिस्सूई इल्ला मा रहिमा रब्बी इन्न रब्बी गफूरुर रहीम। अल्लाह फरमाता है यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा और मैं अपने नफ्स को बेकसूर नहीं बताता, बेशक नफ्स तो बुराई का बड़ा हुक्म देने वाला है, और मगर जिस पर मेरा रब रहम करे बेशक रब बख्शने वाला मेहरबान। यहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम ने नफ्स की एक किस्म भी बता दी और यह आपकी इनकिसारी है। आपने कहा कि मैं अपने नफ्स पर भरोसा नहीं करता क्योंकि नफ्स तो अम्मारा होता है। अम्मारा का मतलब होता है बुराई का हुक्म देने वाला। तो ये यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने नफ्स के बारे में नहीं कहा। अम्बिया मासूम होते हैं, अम्बिया गुनाहों से पाक होते हैं, नफ्स के शर से अम्बिया पाक होते हैं। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दुनिया को ये पैगाम दिया कि ए किस्सा यूसुफ सुनने वालों, याद रखना कभी भी अपने नफ्स पर भरोसा नहीं करना, क्योंकि नफ्स जो होता है यह अम्मारा होता है, बुराई का हुक्म देता है। ये नफ्स की इब्तदाई हालत है, यानी नफ्स हर वक्त अगर बुराई का हुक्म देना शुरू कर दे तो नफ्स की इस कैफियत को अम्मारा कहते हैं। लेकिन अगर नफ्स में थोड़ा सा सुधार आ जाए और नफ्स कभी अच्छाई की तरफ माइल हो जाए कभी बुराई की तरफ, यानी ऐसा होता है ना, बाज़ लोग होते हैं जब मस्जिद में आते हैं तो माशाल्लाह उनका दिल बहुत लगता है, नमाज़ें पढ़ते हैं, यहाँ पर तस्बीहात पढ़ते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं, तो बहुत पुरसकून माहौल यहाँ पर वो महसूस करते हैं। लेकिन अगर कभी कभार हम उनको ऐसी महफिलों में देखते हैं जो मुनासिब नहीं होती, जहाँ पर आवारा लड़के होते हैं या बुराइयाँ होती हैं, तो वहाँ पर वो बिल्कुल उस रंग में रंगे हुए होते हैं, लेकिन हम हैरान होते हैं भाई जब ये मस्जिद में होते हैं तो सुभान अल्लाह बड़े ही नेक नज़र आते हैं, और जब इनको ऐसे इवेंट्स में देख लो तो बिल्कुल ही आउट ऑफ कंट्रोल, तो ऐसा क्या मामला है। तो नफ्स की इस कैफियत को लवामा कहते हैं कि नफ्स जब अच्छाई की तरफ आए तो बिल्कुल अच्छाई पर माइल हो जाए, लेकिन जहाँ उसे बुराई की शय मिल जाए तो वो बुराई में गुम हो जाए, तो नफ्स की इस कैफियत को लवामा कहा जाता है। अब अगर नफ्स में मजीद तरक्की हो जाए और अब बुराई की तरफ ध्यान जाए नहीं बल्कि अच्छाई ही की तरफ हो, इंसान चाहे खलबत में हो, जलबत में हो, महफिल में हो या तन्हा हो, हर वक्त उसका नफ्स अल्लाह से जुड़ा रहे, तो नफ्स की इस मुबारक और पुरनूर कैफियत को नफ्स मुतमईना कहा जाता है। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना, ए मुतमईन जान, इरजिई इला रब्बिकी रादियतन मर्दिया, लौट जा अपने रब की तरफ इस हाल में कि तू रब से राजी और रब तुझसे राजी। तो नफ्स मुतमईना नफ्स की सबसे आला किस्म की हालत है। तो अम्बिया के जो नफ्स होते हैं वो मुतमईना होते हैं, और इसी तरीके से उनके फैज़ व बरकात से मुसलमानों के जो नफ्स होते हैं वो भी मुतमईना बन सकते हैं। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं अपने नफ्स पे भरोसा नहीं करता और नफ्स तो बुराई का बड़ा हुक्म देता है, मगर जिस पर मेरा रब रहम करे अल्लाह ताला उसे बचा लेता है। फिर फरमाया वकौलल मलिक तूनी बिही अस्तखलिसु लिनफ्सी फलम्मा कल्लमहु क़ाल इन्नकल यौम लदैना मकीनुन अमीन। बादशाह ने कहा कि यूसुफ को मेरे पास ले आओ ताकि मैं उन्हें अपने लिए मुंतखब कर लूँ। बादशाह ने पूरा फैसला कर लिया कि यूसुफ को दरबार में बुलाया जाए। फिर जब बादशाह ने यूसुफ से बात की तो कहा बेशक आज आप हमारे यहाँ मौजूदा अमानतदार हैं। अब देखें यूसुफ अलैहिस्सलाम के इस्तकबाल के लिए बादशाह ने 70 ऊंट, 70 घोड़े और बहुत ही शाहाना शान के साथ एक बहुत बड़ा शाही लश्कर जेल खाने पर रवाना किया ताकि वो यूसुफ अलैहिस्सलाम का इस्तकबाल कर सकें। यूसुफ अलैहिस्सलाम को अब तक जितने जुल्म यूसुफ अलैहिस्सलाम पर हुए, अब अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की शान बढ़ाई। और जेल के बाहर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब देखा तो हज़ारों का लश्कर था जो हार फूल लेकर खड़े हुए थे, जो बड़ा एक मौजस अंदाज में और बड़े पुरजोश अंदाज में यूसुफ अलैहिस्सलाम को मोटिवेट करने के लिए जेल के बाहर खड़े हुए थे और यूसुफ अलैहिस्सलाम के हक में नारे लग रहे थे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की क्या शान है, उनका क्या मकाम। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम का अखलाक देखें, जब यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल से जाने लगे तो एक एक कैदी साहब ने मुलाकात की, वो लोग जो वाकई बुराई करने वाले थे यूसुफ अलैहिस्सलाम उनसे भी मिले और उनको भी गले से लगाया, उनको भी नसीहत की,
और वो लोग जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगे थे उनसे भी यूसुफ अलैहि सलाम मिले और उनको तसल्ली दी और उनको कहा कि अल्लाह ताला तुम्हें भी बरात अता फरमाएगा। एक एक शख्स से, एक एक फर्द से यूसुफ अलैहि सलाम मिलकर जब जेल से बाहर आए तो यूसुफ अलैहि सलाम को शाही सवारी में बिठाकर फिर बाकायदा बादशाह के दरबार में लाया गया। और जब बादशाह से यूसुफ अलैहि सलाम की मुलाकात हुई तो बादशाह की ज़ुबान अरबी नहीं थी, लेकिन यूसुफ अलैहि सलाम ने अरबी में इनको सलाम करा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अब बादशाह हैरान हुआ कि ये कौन सी ज़ुबान है, यूसुफ अलैहि सलाम से कहने लगा कि ये कौन सी ज़ुबान है, तो यूसुफ अलैहि सलाम ने कहा कि ये मेरे चचा हज़रत इस्माइल अलैहि सलाम की ज़ुबान है। बादशाह ने कहा कि मैं तो 70 ज़ुबानें जानता हूँ। बादशाह जो था ना वो भी इल्मी शख्स था, कोई बेइल्म आदमी नहीं था। तो बादशाह ने कहा मैं 70 ज़ुबानें जानता हूँ लेकिन आज तक मैंने ये ज़ुबान नहीं सुनी। फिर यूसुफ अलैहि सलाम ने दूसरी ज़ुबान में उसका हाल अहवाल पूछा और वो ज़ुबान थी इब्रानी। तो यूसुफ अलैहि सलाम ने पूछा कि ये कौन सी ज़ुबान है, तो फरमाया इसहाक अलैहि सलाम की ज़ुबान है। इस तरह यूसुफ अलैहि सलाम मुख्तलिफ ज़बानों में कलाम करते गए, यहाँ तक के बादशाह आजिज़ आ गया और कहने लगा यूसुफ तुम्हारे इल्म की क्या शान है, मैं 70 ज़ुबानें जानता हूँ लेकिन तुमने जिन ज़ुबानों में मुझसे गुफ्तगू की मैं उन ज़ुबानों में से किसी एक ज़ुबान को नहीं जानता। अब ज़रा गौर करें कि यूसुफ अलैहि सलाम ने ना तो उस्ताद से पढ़ा, ना किसी टीचर से आपने तालीम हासिल की, ना किसी इंस्टीट्यूट में गए, ना किसी कॉलेज में गए, ना किसी ट्यूशन सेंटर गए, ना किसी यूनिवर्सिटी गए। 12 साल जेल में गुजार दिए, तो आखिर वो कौन सा पैमाना था, वो कौन सा इंस्टीट्यूट था, वो कौन सा कॉलेज था जो यूसुफ को सिखाता रहा। और यूसुफ अलैहिस्सलाम हज़ारों ज़ुबानों के हाफिज बन गए, आलिम बन गए, तो वो इंस्टीट्यूट जो था वो रब्बानी इंस्टीट्यूट था जहाँ से यूसुफ अलैहिस्सलाम के सीने में इल्म के दरिया बहाए जा रहे थे। और यूसुफ अलैहिस्सलाम की जेल में ऐसी तरबियत हुई कि आप जब दरबार शाही में गए तो बादशाह ने आपको अपना वज़ीर ख़जाना बनाया और पूरे मिस्र के तमाम खजानची उमूर जो थे यूसुफ अलैहिस्सलाम के हवाले कर दिए और कहा कि आपकी पाक दामनी ने मुझे बड़ा मुतासर किया। तो दोस्तों ये तकरीबन 54 आयात मैंने आपके सामने पढ़ी हैं, 3 आयतें और रह गई, बाकी इंशाल्लाह मैं इसको कल से कंटिन्यू करूँगा। लेकिन पैगाम ये है कि अल्लाह ताला जब किसी को इज्जत देता है ना तो उसको जेल के गढ़ों से भी निकाल कर उसे उरूज अता फरमा देता है। अब देखें आखिर में मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल से निकले तो जेल के बारे में यूसुफ अलैहिस्सलाम के क्या कमेंट थे और क्या राय थी। यूसुफ अलैहिस्सलाम जब जेल से जाने लगे तो जेल की तरफ देखकर कहने लगे कि जेल एक ऐसी जगह है जो बेचारे बेकसूर लोगों के लिए ये मौत का पैगाम है और अल्लाह के नेक बंदों के लिए जाहे इम्तिहान है। यहाँ पर अल्लाह के नेक बंदे भी आएंगे और बद भी आएंगे, तो बद लोगों के लिए पैगाम मौत है ये जेल, लेकिन जो नेक बंदे होते हैं उनके लिए इम्तिहान गाह है। और जो भी नेक शख्स यहाँ पर आएगा अगर वो अपने मौके पर डटा रहा तो अल्लाह ताला उसे इज्जत के साथ यहाँ से बरात अता फरमाएगा, फिर उसके इस्तकबाली उसका इस्तकबाल बड़े शान तरीके से करने के लिए आएंगे और अल्लाह उसको और उरूज अता फरमाएगा। यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल की दीवारों को ये बात कह के गए कि ए जेल तो सुन ले, तेरे पास अगर कोई नेक बंदा आएगा तो हमेशा वो इस इम्तिहान से गुजर कर इज्जत के साथ यहाँ से रिहा हो। यूसुफ अलैहिस्सलाम 12 साल बाद रिहा हुए और अल्लाह ने आपको ये इज्जत और ये मकाम अता फरमाया। तो अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए।